शिक्षा मांगने पर लाठी दे रहे, कांवड़ ढोने पर हेलीकॉप्टर से फूल बारिश कर रहे हैं, और नीचे बुलडोजर चलाया जा रहा है। आज बुलडोजर किसी अहमद के घर चल रहा है, आज बुलडोजर किसी जुनैद के घर पर चल रहा है, कल वही बुलडोजर किसी दलित के घर पर चलेगा, किसी ओबीसी के घर पर चलेगा। जलते घर को देखने वालों, फूस का छप्पर आपका है, आग के पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका है। उनके कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया, और मेरे कत्ल पे आप भी चुप हो, अगला नंबर आपका।